هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا. نحمد ونصلي على رسوله الكريم. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح ربي زدني علما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله ثم الحمد لله. اللہ کے فضل و کرم سے ہمارا آج قاعدے کا آخری سبق ہے الحمدللہ. اللہ کے فضل سے, اللہ کی مہربانیوں سے, محض اسی کے رحم و کرم سے ہم نے جو ایک اہم مقصد لے کر جڑے تھے ایک دوسرے سے وہ مکمل ہو رہا ہے. حالانکہ یہ سفر تو ہمیشہ زندگی کی آخری سانس تک جاری رہنے والا ہے, مگر جو قاعدہ ہم نے شروع کیا تھا وہ الحمدللہ ثم الحمدللہ مکمل ہو رہا ہے. اس کے لیے میں اللہ رب العزت کا لاکھوں کروڑوں شکر ادا کرتی ہوں اور دعا کرتی ہوں کہ اس معاملے میں ہم نے جو جو باتیں سیکھی ہیں اس پر عمل کرنے والا بنائے, اس میں جو کوتاہی اور غلطیاں ہم سے ہوئی ہیں اس کو درگزر فرمائے, ہم سب کو دین پر قائم رہنے والا بنائے, دوستوں کے قریب رکھے, دشمنوں سے دور رکھے, اپنے رحمت کے فضل و کرم میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے اور ہمارے اس پڑھنے کو اور اس کوشش کو قبول فرمائے. آمین. آمین. تو الحمدللہ آج ہم نون ختنی کے بارے میں پڑھیں گے. جو الحمدللہ ہم نے قرآن پڑھتے وقت ہم نے غور کیا ہوگا کہ قرآن میں کئی جگہ الحمدللہ ایک ریسرچ کے مطابق 50 مرتبہ یہ نون قطنی آیا ہے. کتنا؟ پوری قرآن میں 50 ٹائمز یہ نون قطنی آیا ہے. نون قطنی کسے کہتے ہیں آج وہ ہم جانیں گے, ٹھیک ہے؟ پہلے تو قاعدہ دیکھیے, نون قطنی کسے کہتے ہیں؟ تنوین کے بعد اگر حمزۃ الوصل ہو اور اس کے بعد آنے والا حرف ساکن ہو تو تنوین کے نون کو زیر دیتے ہیں, کیونکہ حمزۃ الوصل درمیان سے گر جاتا ہے. تو اب ہم دیکھیے, میں مثال دے کے بتا رہی ہوں آپ کو. اب حروف شمسی اور پہلی بات ہے تنوین معلوم رکھنا. یہ تنوین ہے, لکھی سمے اگر ہم اس کو اس طرح لکھے تو بھی جمے گا, ٹھیک ہے؟ یہ کیا ہے؟ تنوین ہے. معلوم ہے نا سب کو, دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین کہتے ہیں. اور حمزۃ الوصل اس الف کو کہتے ہیں جس کا جو حقیقی نہ ہو, یعنی صرف ملانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہو, ٹیمپروری. دوسرے الفاظ میں کیا کہیں گے؟ ٹیمپروری. الف کو کہتے ہیں حمزہ, تو معلوم نا الف کو, جس الف پر زبر زیر پیش یا جزم ہو اس کو حمزہ کہتے ہیں. تو حمزۃ الوصل, وصل کے معنی ملانا. تو اس یہ الف اگر کسی کلمے میں آ جائے تو وہ ہمیشہ قائم نہیں رہتا بلکہ ٹیمپروری ہوتا ہے, کبھی ملانے کے واسطے گر جاتا ہے. مثلا دیکھیے, ہم نے حروف شمسی اور حروف خمری میں پڑھا تھا نا, یہ کیا ہے؟ والقمری. یہ کیا لکھی میں؟ القمری. ال ہے الف میں زبر دالی. تو یہ الف میں نہیں دکھ رہا, اب دکھ رہا؟ نہیں نہیں, وہ ذرا ادھر ہے, ادھر نہیں. دیکھیے
ये अलिफ जो दिख रहा है इसको हम हुरूफ खमरी और हुरूफ शमसी में क्या पढ़े थे, अगर इससे पहले कोई वर्ड आ जाए, फॉर एग्जाम्पल जबर वो आ गया, अगर वो लिख दे रही तो ये हुरूफ खाफ तो हुरूफ खमरी में से है, उस पर अलिफ लाम आ गया तो इसका एराब चले जाता ना, ये एराब चले जाता। क्या पढ़ते हम इसको, अलिफ नहीं पढ़ेंगे बल्कि लाम पढ़ेंगे, बल्कि पढ़े थे ना हुरूफ खमरी में, याद है सबको? याद जी, है तो अब मैं। उसको कैसा पढ़ रहे हम, ये सॉरी ये नहीं, इस इधर खरीब आना था, देखो ये लाम, लाम दिखाई दे रहा है, अलिफ नहीं दिखाई दे रहा। नहीं नहीं मतलब कुछ मसला है शायद आपको, मैम, आपका अब स्क्रीन दिख रहा बड़ा ना, है, समझिए, अगर आपका फोन बड़ा अलिफ होता आपका दिखाई चेहरा नहीं दे तो रहा। ऐसा होता। अलिफ अलिफ क्यों नहीं दिखाई दे रहा हूँ मैम आपका खाली स्क्रीन, लाम हाफ मेम रा दिख रहा। ये जब होता ना, जब आपका स्क्रीन बड़ा है और उनका स्क्रीन छोटा है समझे फोन का, तो तब ये इशू आता। तो आप एक काम करिए खदीरा बेगम, आप उसको ना फ्लैट कर दीजिए, दूसरे मोड अच्छा पे वीडियो आड़े कर फोन जैसा देखिए ऐसा क्या बच्चा खड़ा हुआ देखता है है बच्चा ना। हाँ जी अब अल्हम्दुलिल्लाह। तो देख आया रहे ना, हाँ अब हम आड़े कैसा कर। पढ़ रहे हैं इसको, वल कमरी पढ़ रहे, इसका मतलब ये अलिफ जो है ये नहीं पढ़ा जा रहा, तो जी इसका क्या माना, ये कभी इस्तेमाल होता, कभी दूसरा वर्ड आने से ये गिर जाता है, गिर जा जी रहा ना, वल जी जी कमरी पढ़ रहे, तो ये मिलाने के लिए आया था फर्स्ट, मगर जब दूसरा वर्ड आके आया तो इसको नहीं पढ़े तो ये गिर जाता है, इसको बोलते हैं हमजतुल वसल। समझ गए, तन्मीन भी जी समझ गए और हमजतुल वसल भी समझ गए ना बच्चों? रस्म अल खत भी समझते ने क्या हाँ, वो बोलते हैं। रस्म अलखत नहीं है ये, अच्छा वो अच्छा रस्म जी अलखत अलग होता, जी उसमें जी भी वही रहता, यानी पढ़ा अलिफ लिखा जाता है मगर पढ़ा नहीं जाता। नहीं जाता। जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम पढ़ रहे थे नूने खुतनी के बारे में, तो नूने खुतनी का कायदा क्या बोली मैं, तनवीन के बाद अगर हमजतुल वस्ल हो और उसके बाद वाला, जैसे सूरे मरियम में है, देखिए एक मिनट एक मिनट, अब भी बोल रही मैं, हाँ सूरे मरियम में आयत नंबर बोल रही हूँ 7, अगर किसी के सामने कुरान है तो देखिए उसमें क्या आया, ये आया हमज़ा नूने खुतनी आया, क्या है वो, बी गुलामिन, ये बा है, बा पे जेर है, गैन है, गैन पे पेश, लाम, लाम पे खड़ा जबर, सॉरी खड़ा जबर, मीम पे जेर, नून छोटा नून है ये, इसके नीचे भी जेर, अच्छा इस्मुहु, सूरे मरियम में आयत नंबर 7 जी, आयत नंबर ये 7, नूरानी कायदे में भी है मैम। क्या माँ? नूरानी कायदे में भी है मैम, ये तख्ती नंबर 27 में है। ऐसा? अच्छा देख रही मैं एक मिनट, जी जी है। जी हुमजती बिगुला मिनिस मुहु हाँ, ये यहिया। सूरह हुमजा में है, हाँ, वो भी बोल सकते हैं हाँ हुमाजा मगर में भी है। हाँ, तो चलिए ठीक है, अब यह क्या लिखी मैं, ये गैन पे तो पेश है, मरियम में भी 7 में आयत में है। हाँ, ये कब, ये नूने जेर लगाने से पहले यहाँ पर पहले क्या था मालूम, बेगुलामिन था ये, बेगुलामिन इस्मुहु था, ये इस्मुहु था, मगर इसको क्या फायदा है, तनवीन के बाद अगर हमजतुल वस्ल, ये हमजा कौन सा है, हमजतुल वस्ल आए और उसके बाद वाला सीन पे क्या है, देखिए जजम है, हाँ, तो ऐसा ताकि आने की सूरत में फायदा ये है कि इस गुलामिन के दो जेर को मिटाकर एक जेर रखेंगे, ठीक है, एक जेर रखेंगे, इसके और एक एक जेर जो निकाले उसको हम ये छोटे नून में तब्दील करेंगे, ठीक है, ऐसा ऐसा 2 जेर है तो ये इसमें, नून से
नूने मकसूर बोलते, नूने जेर वाला, नूने ये नून जेर वाला नून लगा के इसको इस तरह पढ़ेंगे, ये दो जेर में का एक जेर निकाले इसका, ये इसके बजाय जो एक जेर निकाले उसको नून से बदले, हम नून से बदल कर जेर लगाए उसको, इसको कैसा पढ़े, ये अलिफ को नहीं पढ़ रहे बल्कि बेगुलामी निस्मुहु, बेगुलामी निस्मुहु, समझ में आ रहा, बेगुलामी निस्मुहु, अलिफ तो लिखा जाएगा मगर पढ़ा नहीं जाएगा जी। बस यही यही है इसका फायदा। तो दो जेर निकालकर हम एक जेर के साथ नून लगाए और अलिफ को नहीं पढ़ रहे क्योंकि वो हमजतुल वसल है, उसके बाद जजम आया है, इसलिए इसको नून जेर के साथ लगाकर बिगुलामी निस्मुहु यहया, और हुमजतुल लुमजा का देख लेंगे। यानी हुमजतुल लुमजा में एक बात और थोड़ी डिटेल से आई है कि उसमें क्या है, तनवीन है, साकिन नहीं है, गौर करे होंगे आप लोग, कहा है यहाँ जी मैम, वैलुल्ली कुल्ली हुमजतिल लुमजा निल्लजी है, नून ये हमजतुल वसल तो है अल्लजी का, मगर उसके बाद वाले पे जजम नहीं है जैसा कि हमने कहा, बल्कि इस पे क्या है, तजदीद है। ये मिसाल तो समझ गए ना मैम, मैं दे रही हूँ जी, अब जी। ये हुरफे शमशी का जैसा ना है मैम, हाँ हुरफे शमसी भी बोल सकते हैं, मगर हमने तजदीद के कायदे में क्या पढ़ा था, ये लाम डबल पढ़ा जाएगा, कैसा, अन्ना के अन्ना हम लिख रहे हैं इसको तजदीद की वजह से, हाँ अन्ना में क्या है, ये इसकी असल शक्ल कैसी बनाए थे, अलीफ नून जबर अन नून जबर ना, ऐसा था ना, तो पहले वाला क्या है इसमें, साकिन वाला है नहीं है नून जी, तो लाम है। अब ये लुमजा अल्लजी का है ना, थेरो इसके बताती हूँ भाई, अल्लजी है ना ये मैम, फायदा में कौन सा नहीं, छोटा है ना, छोटा नून उसमें मिला ना, क्या उस्ताज़ा साहबा जी हाँ मिलाना है, मैं ये पहले खुला करके बता रही हूँ आपको जी जी। इरम उन्होंने बताया ना तख्ती नंबर 27 इज्जाए खवायद पढ़े ने अपन, इज्जाए खवायद जी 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 उसमें है, ओके ओके, जबी बताई जबी बोली थी, देखो मैं ये नूने खुतनी है बल्कि हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह बल्कि जी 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 27 ओके ओके, हाँ तो इसमें देखिए ये अल्लाजीब का मतलब क्या है, ये लाम दो है इसमें, ऐसा है वो अलीफ लाम जबर अल लाम जबर ला, तो ये दो लाम पढ़े जाते हैं ना यहाँ पे, अपन दो लाम नहीं लिखे, जैसा क्या करे एक लाम लिख के उसके ऊपर ये तजदीद डाल दिए, समझे नाजिमा जी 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 मैम, तो ये पहले लाम को काउंट करते हुए जजम है बोलकर ये अलिफ को हमजतुल वस्ल मानकर इसकी जगह हमने नूने मकसूर लगाया, नूने मकसूर कहते हैं जेर वाले नून को, समझे बेटा जी, नूने मकसूर कहते हैं जेर वाले नून को, इसलिए पढ़ने में हम इसको वैलुल्ली कुल्ली हुमदतिल्लुमदनिल्लजी आयत के ऊपर आया, अगर आप हुमजा बोल के रुक जा रहे हैं तो यहाँ से अल्लाजी पढ़ सकते हैं, दो ऑप्शन है आपको, नहीं आप मिला के ही पढ़ना चाह रहे हैं तो कैसा पढ़ना, हुमजतिनिल्लजी निल्लजी जमा मालौ वअद्दा, इस तरह पढ़ेंगे, समझे मां जी, सबको समझ में आया, आयशा खतीजा इरम नाजिमा जो जो भी है मैम, ये है ना ये हुरफे खमरी आए से टाइम में ही नूने खुद नहीं होता मैम, खाली टाइम में ऐसा नून आए सुखत नहीं पढ़ सकते क्या मैम, ऐसा कौन सा नून, अब ये नून है ना मैम हुमजतिल्लुमजती में नूने खुद नहीं छे, वो भी बोल रहे हैं क्यों, ये लाम पे लाम का पहले वाला लाम जजम वाला है नहीं, देखो ये लाम पे तजदीद दिए हम,
अल्लाजी के लाम पे तजदीद दी है, तो इसका मतलब क्या है? ये दो लाम है बोल रहे हैं, ये टू लाम्स है यहाँ पे, एक लाम पे जजम है, दूसरे लाम पे जबर है जी। तो ये जजम वाला छह बोल के हम उससे मिला ले रहे हैं उसको उन्होंने मकसूर से जी जी। अच्छा समझ, दो जजम एक जगह जमा हो गए ना माँ। हुमदती हुमदतिल लुमदा पढ़ सकते क्या ये गोलता है तो? क्या बोल, लुमजा पढ़ सकते तो आप सांस तोड़ना पड़ता, फिर आयत करना पड़ता, निल्लजी जमा मालों व अददा। हाँ अल्लजी जमा मालों भी बोल सकते, अल्लजी निल्लजी भी बोल सकते ना, मिला के पढ़ते खुद निल्लजी बोलना है। हाँ नहीं तो अच्छा दम तोड़े तो अल्लजी। हाँ ऐसा। हाँ जी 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 ठीक है। जी इरम आपको समझ में आया बेटा? थोड़ा क्लैरिटी नहीं है मैम। क्या नहीं समझ में आया आपको? बोलो मैं क्वेश्चन करो क्वेश्चन में मैम। एक बार डेफिनेशन बोलो मैम। हाँ एक बार डेफिनेशन बोलिए समझ में। लिख लो लिख लो, थोड़ा हल्लू से बोलिए मैम। आप मतलब लिखने में थोड़ा टाइम लग रहा है रोमन इंग्लिश में। बिल्कुल देखो आप खुश हो जाना मैम कितना अच्छा बोले। सुनिए तन्वीन के बाद, ठीक है, तन्वीन के बाद अगर हमजतुल वस्ल, तन्वीन के बाद अगर हमजतुल वस्ल हो। उस्ताद साहब ये कायदे में है क्या? नूरानी कायदे में नहीं नहीं है। आप ये उर्दू में मैं लिख के भेजती इंशाल्लाह, ठीक है? जरा भेजना पड़ता मुझे। हाँ जी हाँ जी हाँ, मैं उर्दू में आपको लिख के भेजती। तन्वीन के बाद अगर हमजतुल वस्ल हो और उसके बाद क्या है, और उसके बाद आने वाला हर्फ, किसके बाद ये हमजतुल वस्ल के बाद आने वाला हर्फ, सुने इधर, जो अलिफ में बताई थी जी, उसके बाद वाला हर्फ साकिन हो, हमजतुल वस्ल हो और उसके बाद आने वाला हर्फ साकिन हो, तो तन्वीन के नून को टेन मिनट में क्लास खत्म हो रही बोल रही। देखिए बेटे तन्वीन के बाद अगर हमजतुल वस्ल हो और उसके बाद आने वाला हर्फ साकिन हो, तो तन्वीन के नून को नूने जेर देते हैं, एक नून निकालकर दूसरा नूने जेर देते हैं। तन्वीन के दो नून है, तन्वीन के दो जेर रहते हैं ना, तो तन्वीन के दो जेर में से एक जेर को निकालकर नूने जेर देते हैं। नूने मकसूर बोलते मैम। हाँ नूने मकसूर बोलते, किसको? असल वर्ड नूने मकसूर अरबी वर्ड है। अच्छा उसको नूने जेर देर वाला। अपन उर्दू में पढ़े ना अब तक, इसलिए मैं नूने जेर बोली आप लोगों को, नूने मकसूर कहते हैं जी। और हमजतुल वस्ल दरमियान से गिर जाता है, तन्वीन के बाद हमजतुल वस्ल आ रहा, वस्ल आने की वजह से वो हमजा को गिरा देंगे, और ये तन्वीन के दो जेर रहते ना, दो जबर रो दो जेर रो दो पेश रो, दो उसको निकाल के क्या करेंगे, एक नून के साथ नूने जेर देंगे, नूने मकसूर देते हैं।
और हमजतुल वसल दरमियान से गिर जाता है, लिखा हुआ आता मगर पढ़ने में नहीं आता वो, ठीक है, लिखा हुआ आएगा मगर पढ़ने में नहीं आएगा। मैम ये तजदीद वाला नहीं जैसा और साकिन का एग्जांपल है, साकिन का एग्जांपल ये मैं बोली ना बेगुलामिन निस्मुहु, ये जो मैं लिखी नहीं, एक मिनट बताती हूँ फिर से। बोले तो ये तजदीद का भी आ सकता, खाली साकिन का भी आ सकता बिल्कुल। तजदीद का थोड़ा और अलग है, वो थोड़ा और डिटेल से पढ़ना रहता, आप पहले ये देख लो ना। बेगुलामी नून पे जेर है, कुरान में ऐसा है, ये सूरह मरियम में बोली ने में 7 आयत नंबर निस्मुहु इस तरह है, अलिफ भी लिख रहे ये मगर पढ़ रहे ना इसको अलिफ, तो रस्मुल खत का अलिफ नहीं है बल्कि हमजतुल वस्ल है जी। ये छोटा नून है, कुरान में भी ऐसे लिख के है, देखो जी बेटा जी, अलिफ के नीचे नून नून का जे, नून जीर है। हाँ हाँ कुरान में भी वैसी थे, हमजतुल वस्ल वही तो हमजतुल वस्ल वो है जो तनवीन के बाद किसी भी हर्फ को मिलाने के लिए आता, हुरूफ़े खमरी का हमजा समझो, ठीक है ओके, हुरूफ़े खमरी का जो हमजा है ने निकाल दिए थे, देखो अपन बहु लगाने से कुछ भी उससे पहले आ रहा था, अच्छा, तो वो हमजा निकाल के लाम पढ़ रहे थे, याद है हुरूफ़े खमरी में अलिफ लाम अगर बढ़ाया जाए तो अलिफ को नहीं पढ़ेंगे बल्कि लाम पढ़ा जाएगा, बोले नहीं वो है हमजतुल वस्ल ओके। और एक कुछ हमजतुल बोले ना मैम, वो कौन सा हमजतुल, एक हमजतुल वस्ल बोले थे और एक कुछ हमजा का कुछ वर्ड यूज कर, हमजतुल मकसूर, नूने मकसूर वाली बेटे, हमजतुल मकसूर ने ओके ओके। मैम तनवीन बोले ना मैम, यहाँ पे नून को, अच्छा आप रिप्लेस कर दिए सो बता रहे, रिप्लेस नहीं रिप्लेस कर दिए सो, हाँ हाँ सही, ये जो पहले जेर, दो जेर थी बेटा, हाँ, हाँ, तो इसमें से इसको एक ने उनको निकाल दिए ना, हाँ, निकाल के ये खाली जेर देना था मगर नून के साथ जेर दिए हम, ओके ये अच्छा। मैं अब आप लोगों को शेयर नहीं करी, शायद तंजीमा भी ऐसे ही समझाए थोड़ा, अपन जरा जल्दी जल्दी बात बोलते ना उन्हों, तो वो नहीं समझ में आएगा, बल्कि फिर से मैं बोल रही हूँ, अगर आपको फिर डाउट है तो तंजीमा का एक रिकॉर्डिंग है वो भेजती हूँ मैं आप लोगों को, ठीक है जी, उसमें भी आप सुन लीजिए आप लोग, हाँ तो आप लोग और डिटेल से समझ में आता, क्योंकि मैं बोल दी ना अब उर्दू में भी थोड़ा देना उस्ताद साहबा, मुझे समझ में नहीं आता, ये डेफिनेशन भेज देती हूँ आपको खदीरा बेगम, मैं जो लिखी ना बोली ने अब वो डेफिनेशन आपको उर्दू में लिख के भेज देती हूँ पर्सनल, ठीक।